श्रोमणी अकाली दल बादल के प्रवक्ता सरदार विरसा सिंह विलटोहा ने आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता तथा विधानसभा में विपक्ष के नेता सरदार सुखपाल सिंह खेड़ा को ड्रग माफिया करार देते हुए कहा कि नशा तस्करी से खेड़ा द्वारा अर्जित करोड़ों रुपयों में दिल्ली के मुख्यमंत्री तथा पार्टी के प्रधान अरविंद केजरीवाल का भी हिस्सा है। यही वजह है कि केजरीवाल अदालत द्वारा आरोपी बताए गए खेड़ा के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रहे, जबकि केजरीवाल को चाहिए कि वह खेड़ा को पार्टी की सदस्यता से तुरंत खारिज करें। बड़ी बदकिस्मती है जी कि पंजाब की सियासत के इतिहास में पहली बार पंजाब के चोटी के आगू सुखपाल सिंह जी खेड़ा जो संविधानक अहदे ते बैठे ने विरोधी धिर के आगू ने उन्होंने सैशन कोर्ट ने बतौर इंटरनेशनल ड्रग समगलिंग रैक्ट के बतौर दोषी तलब किया और इन्होंने हाई कोर्ट च अपनी रिव्यू पटीशन पाई सी। अज उस रिव्यू पटीशन जिहड़ा आ हाई कोर्ट के माणयोग जज साहब ने रद्द करदिआं ते नाल ही सैशन कोर्ट के फैसले के उत्ते मोहर लाउंदिआं होइआं ते नाल उन्हें उस तो भी अगे जांदिआं होइआं कह दिता है कि मैनू भी शक है कि जो सैशन कोर्ट ने जिहड़े दोषां दे तहत इन्हां नूं सद्दिआ उस तो अगे जिहड़ी आ कि 2015 दे विच सुखपाल सिंह खेड़ा ने जिहड़ी पटीशन पाई सी सीबीआई दी इनकुआरी वास्ते उन्होंने किसी बन्ने लाने की बजाय इन्होंने वापस ले ली सी। उस समय भी इनकुआरी तो भजे सी ते जे इनकुआरी तो भजे सी ते इहदा मैं समझदा महसूस करदा है कि इन्हां च किते ना किते दाल च काला जरूर हैगा। हुण सैशन कोर्ट तो बाद हाई कोर्ट ने तलब कर लिया उहदे उत्ते मोहर ला दित्ती है ते साडी इक्को मंग है कि सुखपाल सिंह खेड़ा हुण विधानसभा के आगू के तौर पर ही नहीं विधानसभा की मैंबरी तो बतौर प्रथ MLA तो भी अस्तीफा देन ते केजरीवाल साहब जिहड़े पिछले 20 दिन तो चुप ने ते जे हुण भी उह चुप रहे ते जिहड़े शंके प्रगटाए जा रहे ने कि जिहड़ी ड्रग मनी आउंदी सी जिहड़ी सुखपाल सिंह खेड़ा ने जिहदे तो बहुत वड्डी जायदाद बनाई है क्योंकि 2007 दे विच इहनां दे ਜਦੋਂ ਕਾਗਜ਼ ਭਰੇ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਦੇ ਉਦੋਂ ਕੇਵਲ 2 ਕਰੋੜ ਸੀ ਅਤੇ 5 ਸਾਲਾਂ 'ਚ 2012 ਦੇ ਵਿੱਚ 52 ਕਰੋੜ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ 50 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ 5 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਡਰੱਗ ਮਨੀ ਤੋਂ ਕਮਾਇਆ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਡਰੱਗ ਮਨੀ ਆ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜਾ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਫੰਡ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ 20 ਦਿਨ ਤੋਂ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਚੁੱਪ ਨੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਕੇਵਲ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਆਗੂ ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਨਾ ਲਾਉਣ ਬਲਕਿ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚੋਂ ਡਿਸਮਿਸ ਕਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਡਰੱਗ ਦੇ ਮਸਲੇ 'ਤੇ 0 ਟੋਲਰੈਂਸ ਹੈ ਅਤੇ 0 ਟੋਲਰੈਂਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਆਸਤ ਬਦਲਣੀ ਉਹ 20 ਦਿਨ ਤੋਂ ਚੁੱਪ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਇਹ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਮੰਗ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਦੀਆਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਸਾਂਝਾਂ ਨੇ। ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਰਲ ਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨਾਲ ਲੜੀਆਂ ਨੇ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਈ ਸੀ ਪਿੱਛੋਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਖਦਸ਼ਾ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰੇ ਨੂੰ ਹਰ ਹਾਲਤ 'ਚ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂਗੀ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਚਾਅ ਕਰਨ ਦੇ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਯਤਨ ਕਰਨਗੇ ਪਰ ਸਾਡੀ ਵੀ ਪੂਰੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਆ। ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੋਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੀ ਡੀਪਲੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਔਰ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਖ਼ਤ ਤੋਂ ਸਖ਼ਤ ਸਜ਼ਾ ਕਰਵਾਈ ਜਾਵੇ। ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਦੀ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਸ਼ੱਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਧੰਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ, ਇਹ ਡਰੱਗ ਦਾ ਧੰਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਨੇ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਆ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਡਰੱਗ ਮਸਲੇ 'ਤੇ ਇਸ ਗੰਭੀਰ ਮਸਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰੇ ਵਰਗਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਫਿਰ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਸਰਗਲਾਣਾ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਚੋਟੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 2-4 ਸੱਜਣਾਂ ਨੇ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਕੋਲੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਮੰਗਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸੈਸ਼ਨ ਕੋਰਟ ਨੇ ਸਮਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪਰ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਚੁੱਪ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 20 ਦਿਨ ਤੋਂ।
ते साडा भी इस करके जो शक है वह पक्का हो रहा कि जिहड़ी ड्रग मनी आ उहदी बहुत वड्डी फंडिंग जिहड़ी आ बहुत वड्डा हिस्सा जिहड़ा आ उह केजरीवाल जी नूं जांदा आ। ते हुण केजरीवाल जी नूं शायद इह वी डर होवे कि जे किते मैं कोई कदम चुक लिया तो कल सुखपाल सिंह खहरा जिहड़ा मेरा भी हीज प्याज नंगा कर देवे। इह गल्लां हुण इनवैसटीगेशन दीआं असीं ते चाहुंदे आ कि जिहड़ी इनवैसटीगेशन आ केजरीवाल तक भी होनी चाहीदी है कि केजरीवाल नूं इहदे विचों ड्रग मनी विचों किन्ना हिस्सा जांदा रिहा। बिल्कुल ध्यान भड़काउण वास्ते करदे सीगे, चेहरे ते जिहड़ा इहनां ने नकाब पाया सी उह हुण लथ गया है। ते सच्चाई जिहड़ी आ लोकां दे सामणे आ गई आ कि इह लोक जिहड़े ड्रग दे बहुत वड्डे समगलर ने और नाल ही जिहड़ी साडी लीडरशिप ते दोष लाउंदे सी उहनां बारे पंजाब दे मुख्यमंत्री ने भी कह दिता। पंजाब दी उह अखबार जिहड़ी नामी अखबार है जिहनूं आधार बना बना के लोक प्रचार करदे सी उस अखबार ने भी कह दिता कि इह सब कुछ गलत होया है, साडे कोल भी गलती हुई है, कोई अजिहा है नहीं किसी थां ते असीं भी इनवैसटीगेशन कर ली है कि बिक्रम सिंह मजीठिया जिहड़े ने पाक साफ ने असीं उहनां कोल माफ़ी मंगदे हां। ते इस करके जिहड़े इह लोक ने इह धंधा खुद करदे सी ते बदनाम अकाली दल नूं ते अकाली दल दी लीडरशिप। पहलों कहिंदा सी जिहड़े सम्मण जे आ जी इह ते 319 आ, 319 मेरे ते बणदी नहीं क्योंकि फैसला हो गया सीगा इह हाई कोर्ट जे कमेंट नहीं टिकणे। हुण इह सज़ा नूं टिकण डिआ ते मेरा ख्याल है कि जज साहब ने जिहड़ा खदशा प्रगटाया जिहड़ा बकायदा ऑर्डर दे विच लिखिआ कि मैनूं पूर्ण आ सके मैं सुखपाल सिंह खहरा नूं जिहड़ा बतौर सम्मन दोषी दे तौर ते सम्मन कर रिहा कि इहनूं इस केस च सज़ा भी होऊगी ते मेरा ख्याल सज़ा भी जल्दी हो जाऊगी। पर जे किते कांग्रेस ने जां कैप्टन साहब ने जां पंजाब सरकार ने इहदा कोई लिहाज ना, असीं ते कह दित्ता जी असीं ते मंग ही साडी इही है कि हुण असीं केवल उहदा विरोधी धिर दे अहुदे तों अस्तीफा नहीं मंगदे कि केजरीवाल साहब उहनूं विरोधी धिर दे अहुदे तों ला देण। असीं कहिंदे आ कि उहनूं पार्टी दे विचों मुढ़ली मैंबरशिप तों डिसमिस करन, फिर पता लगूगा कि जिहड़ी आम आदमी पार्टी उहदे च जीरो टॉलरेंस आ। पर मैनूं नहीं जापदा जिस तरह के 20 दिन तों हालात ने कि केजरीवाल साहब कोई अजिहा कदम चुकन क्योंकि उन्होंने बहुत वड्डी जिहड़ी ड्रग मनी दे विचों जिहड़ा फंड है हिस्सा आ उह जांदा है। असीं जी जिस दिन तो सैशन कोर्ट ने उन्होंने समन किया है उस दिन तो साढ़े प्रोटेस्ट जारी ने, चाहे वह जलंधर किया है, चाहे वह दिल्ली दे विच किया है, चाहे चंडीगढ़ मोहाली एयरपोर्ट पर किया है, जां होर भी थावां ते किते ने। इह जिहड़े आ हुण ते कोई कसरी कोई नहीं रहेगी, हुण ते हाई कोर्ट ने मोहर लाती है। तो जे इस तों बाद भी इह अस्तीफा नहीं देंदे जां आम आदमी पार्टी नूं पार्टी चों नहीं कढ़दी तो फिर तो वड्डी एजिटेशन करांगे।